Assalamu alaikum. My name is Osama Majid. Today my lecture is for class 9. Students, next topic है आपका algebraic formula. Using the formulas, formula को use करना. First में है a plus b का square plus a minus b का square, ये equal होता है 2 into a square plus b square and a plus b whole का square minus a minus b whole का square, ये equal होता है 4ab. The process of finding the values of a square plus b square and ab is explained in the following examples. a square plus b square और ab में values को finding करने का process हम नीचे दी गई examples में explain करेंगे, वजाहत करेंगे इसकी. Example है students, if a plus b equal हो 7 के and a minus b equal हो 3 के, then find the value of a में a square plus b square और b में ab का, हमने ये values को find करना है. हमारे पास given क्या है, we are given that a plus b equal 7 है और and a minus b equal है 3 के. a part में to find the value of a square plus b square we use the formula a plus b का square plus a minus b का square equal to 2 into a square plus b square. Substituting the values a plus b equal to 7, a plus b की जगह पे 7 put कर देंगे और a minus b की जगह पे 3 put कर देंगे, we get a plus b का square है तो 7 का square plus a minus b का square है 3 का square equal to 2 into a square plus b square. 7 का square 49 plus 3 का square 9 equal to 2 into a square plus b square. Plus किया 49 और 9 को 58 आ गया equal to 2 into a square plus b square. 58 को 2 से डिवाइड किया स्टूडेंट्स, 2 यहां पे मल्टीप्लाई और डिवाइड हुआ स्टूडेंट्स 2 से, तो ये स्टूडेंट्स 29 इक्वल आ गया a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर के. फर्स्ट वैल्यू हमने फाइंड कर लिया है. b पार्ट में है टू फाइंड द वैल्यू ऑफ ab, वी मेक यूज ऑफ द फार्मूला a प्लस b का स्क्वायर माइनस a माइनस b का स्क्वायर इक्वल टू 4ab. 7 का स्क्वायर माइनस 3 का स्क्वायर इक्वल टू 4ab. 49 माइनस 9 इक्वल टू 4ab. 40 इक्वल टू 4ab. अब स्टूडेंट्स ये 4 इधर आके डिवाइड हो जाएगा तो 10 इक्वल टू ab. तो ये स्टूडेंट्स हमने दोनों की वैल्यूज फाइंड कर ली है. सेकंड में है a प्लस b प्लस c का स्क्वायर इक्वल होता है a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस c स्क्वायर प्लस 2ab प्लस 2bc प्लस 2ca. दिस फार्मूला स्क्वायर ऑफ अ ट्राइनोमियल, ट्राइनोमियल का मतलब तीन पॉलीनोमियल्स, इन्वॉल्व्स थ्री एक्सप्रेशन, तीन एक्सप्रेशन को इन्वॉल्व करता है, नेमली a प्लस b प्लस c और a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस c स्क्वायर एंड 2 into ab plus bc plus ca. If the values of two of them are known, अगर दो उनमें से नो नो, the value of the third expression can be calculated. तो third expression की value को calculate करना होता है इसमें. The method is explained in the following examples. दी गई examples में इसको explain करते हैं इस method को. Example 1 है students, if a square plus b square plus c square equal to 43 and ab plus bc plus ca equal to 3 हो, then find the value of a plus b plus c. We know that a plus b plus c का square equal होता है a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca. अब जो value students given है, a plus b plus c whole का square equal to a square plus b square plus c square और last वाली 3 values में 2 common था, तो 2 common आ गया into ab plus bc plus ca. अब students ab plus bc plus ca 3 था, उसकी value put कर देंगे next time में. a plus b plus c का square equal to 43 plus a square plus b square plus c square, ये 43 था plus 2 into इसकी value थी 3, तो 2 को multiply कर दिया 3 से. 43 में student 6 plus किया, a plus b plus c का square equal आ गया 49 के, दोनों sides पे square root ले लिया, a plus b plus c equal to plus minus square root of 49, तो ये students इसका answer equal आ गया a plus b plus c equal to plus minus 7. Example 2 है students, if a plus b plus c equal to 6 and a square plus b square plus c square equal to 24 के, then find the value of a b plus b c plus c a. We have ये formula students, a plus b plus c का square equal to a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca. a plus b plus c का square है तो उसकी जगह 6 put कर दिया, value given थी 6 का square equal to a square plus b square plus c square students 24 के equal है, plus next 3 values में से last जो 3 values है उसमें से 2 common आ गया ab plus bc plus ca. 6 का square 36 equal to 24 plus 2 into ab plus bc plus ca. अब students 36 में से 24 को minus किया, 24 इधर plus हो रहा था, उधर जाके minus हुआ है, तो 12 आ गया equal to 2 into ab plus bc plus ca. 2 उधर जाके divide हो गया, 6 आ गया left side पे, ab plus bc plus ca equal आ गया students 6 के. example 3 में है, if a plus b plus equal हो 7 के and ab plus bc plus ca equal हो 9 के, then find the value of a square plus b square plus c square. We know that हम जानते हैं कि a plus b plus c का square equal होता है a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca. a plus b plus c का square equal to
ए स्केयर प्लस बी स्केयर प्लस सी स्केयर प्लस लास्ट थ्री वैल्यूज में से टू कॉमन इंटू ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए। अब स्टूडेंट्स वैल्यूज को पुट कर देंगे, ए प्लस बी प्लस सी की जगह सेवन का स्केयर आ गया इक्वल टू ए स्केयर प्लस बी स्केयर प्लस सी स्केयर हमने फाइंड करना है प्लस टू इंटू ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए नाइन है तो उसकी वैल्यू को पुट कर दिया है। सेवन का स्केयर 49 इक्वल टू ए स्केयर प्लस बी स्केयर प्लस सी स्केयर प्लस टू नाइन जार 18 18 उधर जाके स्टूडेंट्स 49 माइनस 18 हो गया, लेफ्ट साइड पर जाके 31 बच गया लेफ्ट साइड से इक्वल टू ए स्केयर प्लस बी स्केयर प्लस सी स्केयर। तो स्टूडेंट्स ए स्केयर प्लस बी स्केयर प्लस सी स्केयर इक्वल आ गया 31 के। थर्ड में है स्टूडेंट्स ए प्लस बी का क्यूब इक्वल होता है ए क्यूब प्लस थ्री ए बी इंटू ए प्लस बी क्यूब और ए माइनस बी का क्यूब इक्वल होता है ए क्यूब माइनस थ्री ए बी इंटू ए माइनस बी का क्यूब। एग्जाम्पल वन है इफ टू एक्स माइनस थ्री वाई इक्वल हो 10 के एंड एक्स वाई इक्वल हो 2 के देन फाइंड द वैल्यू ऑफ 8x क्यूब माइनस 27 वाई क्यूब। इसकी हमने वैल्यू फाइंड करनी है। वी आर गिवन दैट 2x माइनस 3y इक्वल टू 10 ये हमारे पास स्टूडेंट्स गिवन है। दोनों साइड्स पे क्यूब ले लेंगे 2x माइनस 3y का क्यूब इक्वल टू 10 का क्यूब। अब स्टूडेंट्स 2x का क्यूब होता है 8x क्यूब माइनस 3y का क्यूब 27y क्यूब माइनस 3 इंटू 2x इंटू 3y 3 ए भी था स्टूडेंट्स 2x और 3y का मल्टीप्लाई कर लिया इंटू ए माइनस बी है स्टूडेंट्स 2x माइनस 3y इक्वल टू 1000 8x क्यूब माइनस 27y क्यूब माइनस 3 2 6 और 6 3 18xy इंटू 2x माइनस 3y आ गया इक्वल टू 1000। अब स्टूडेंट्स 8x क्यूब माइनस 27y क्यूब माइनस 18 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 10 1000 ये इक्वल आ गया 1000 के। अब स्टूडेंट्स xy स्टूडेंट्स इसमें इक्वल था 2 के उसकी वैल्यू पुट किया और 2x माइनस 3y की 10 वैल्यू थी वो पुट कर दी है। मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स 18 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 10 8x क्यूब माइनस 27y क्यूब तो ये माइनस 360 आ जाएगा इक्वल टू 1000 360 राइट साइड पे जाके प्लस हो जाएगा तो 8x क्यूब माइनस 27y क्यूब इक्वल आ जाएगा 1360 के। एग्जाम्पल 2 है स्टूडेंट्स इफ एक्स प्लस वाई इक्वल हो 8 के देन फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स क्यूब प्लस 1 ओवर एक्स क्यूब। इसकी हमने फाइंड करनी है वैल्यू। वी हैव बीन गिवन हमें हमारे पास गिवन है स्टूडेंट्स एक्स प्लस 1 ओवर एक्स इक्वल टू 8 है दोनों साइड पे क्यूब ले लेंगे एक्स प्लस 1 ओवर एक्स का क्यूब इक्वल टू 8 का क्यूब एक्स का क्यूब प्लस 1 ओवर एक्स का क्यूब प्लस 3 इंटू एक्स इंटू 1 ओवर एक्स और ए प्लस बी तो एक्स प्लस 1 ओवर एक्स इक्वल टू 8 का क्यूब 5 12 होता है। अब स्टूडेंट्स इसमें x और x आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे ये x इस x से कैंसिल आउट 8x क्यूब प्लस 1 ओवर x क्यूब प्लस 3 मल्टीप्लाई एक्स प्लस 1 ओवर x इक्वल टू 512। अब स्टूडेंट्स x प्लस 1 ओवर x की वैल्यू गिवन है 8 उसकी जगह पे पुट कर देंगे एक्स क्यूब प्लस 1 ओवर x क्यूब प्लस 3 मल्टीप्लाई 8 इक्वल टू 512 एक्स क्यूब प्लस 1 ओवर x क्यूब प्लस 3 8 24 इक्वल टू 512 माइनस 24 राइट साइड पे जाके प्लस हो रहा है स्टूडेंट्स लेफ्ट साइड पे 24 तो राइट साइड पे जाके माइनस हो जाएगा तो एक्स क्यूब प्लस 1 ओवर x क्यूब इक्वल आ जाएगा 488 के। एग्जांपल 3 है स्टूडेंट्स इफ x माइनस 1 ओवर x इक्वल हो 4 के देन फाइंड x क्यूब माइनस 1 ओवर x क्यूब। वी हैव x माइनस 1 ओवर x इक्वल है 4 के दोनों साइड पे क्यूब ले लेंगे x माइनस 1 ओवर x का क्यूब इक्वल टू 4 का क्यूब स्टूडेंट्स इक्वल है 64 के। अब स्टूडेंट्स फॉर्मूला को ओपन कर देंगे x क्यूब माइनस 1 ओवर x क्यूब माइनस 3 x और 1 ओवर x आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे इनटू x माइनस 1 ओवर x इक्वल टू 64। अब स्टूडेंट्स x माइनस 1 ओवर x गिवन था वो इक्वल था 4 के उसकी वैल्यू पुट कर देंगे x क्यूब माइनस 1 ओवर x क्यूब माइनस 3 इंटू x माइनस 1 ओवर x की वैल्यू पुट कर दिए 4 इक्वल टू 64 मल्टीप्लाई करेंगे नेक्स्ट स्टेप में x क्यूब माइनस 1 ओवर x क्यूब माइनस 12 3 4 जा 12 इक्वल टू 64 12 राइट साइड पे जाके प्लस हो जाएगा x क्यूब माइनस 1 ओवर x क्यूब इज इक्वल टू 64 प्लस 12 प्लस करेंगे स्टूडेंट्स तो x क्यूब माइनस 1 ओवर x क्यूब इक्वल आ जाएगा 76 के। फोर्थ में है ए क्यूब प्लस माइनस बी क्यूब इक्वल होता है ए प्लस माइनस बी ए स्केयर प्लस माइनस प्लस ए बी और प्लस बी स्केयर। द प्रोसीजर फॉर फाइंडिंग द प्रोडक्ट्स ऑफ एक्स प्लस माइनस वन ओवर एक्स एंड एक्स स्केयर प्लस वन ओवर एक्स स्केयर माइनस प्लस वन इज आल्सो एक्सप्लेन इन द फॉलोइंग एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल वन है स्टूडेंट्स फैक्टराइज करें 64x क्यूब प्लस 343y क्यूब। फैक्टराइज करेंगे वी हैव 64x क्यूब प्लस 343y क्यूब इक्वल टू 4x का क्यूब इक्वल होता है 64x क्यूब के प्लस 7y का क्यूब इक्वल होता है 343y क्यूब के तो ये आ जाएगा 4x प्लस 7y ए का स्केयर 4x का स्केयर माइनस ए बी 4x इंटू 7y प्लस बी का स्केयर और 7y का स्केयर 4x प्लस 7y 4x का स्केयर लेंगे 16x स्केयर माइनस 4 7 जा 28 साथ xy आ जाएगा और लास्ट पे प्लस 7y का स्केयर लेंगे तो प्लस 49y स्केयर। एग्जांपल 2 है स्टूडेंट्स फैक्टराइज करें 125x क्यूब माइनस 1331y क्यूब। वी हैव 125x क्यूब माइनस 1331y क्यूब इक्वल टू 5x का क्यूब 125x क्यूब के इक्वल माइनस 11y का क्यूब माइनस 1331y क्यूब के इक्वल 5x माइनस 11y तो 5x का स्केयर प्लस
फाइव एक्स इंटू इलेवन वाई प्लस इलेवन वाई का स्केयर, फाइव एक्स माइनस इलेवन वाई, फाइव एक्स का स्केयर स्टूडेंट्स 25 एक्स स्केयर है, प्लस फाइव इलेवन जब 55 एक्स वाई और प्लस 11 वाई का स्केयर लेंगे तो 121 वाई स्केयर आ जाएगा। एग्जाम्पल थ्री है स्टूडेंट्स, फाइंड द प्रोडक्ट, हमने फाइंड करना है 2 ओवर 3x प्लस 3 ओवर 2x इंटू 4 ओवर 9x स्केयर माइनस 1 प्लस 9 ओवर 4x स्केयर, ये स्टूडेंट्स हमने फाइंड करना है। अब स्टूडेंट्स 2 ओवर 3x प्लस 3 ओवर 2x इंटू 4 ओवर 9x स्केयर है माइनस 1 प्लस 9 ओवर 4x स्केयर है, तो स्टूडेंट्स 2 ओवर 3x का स्केयर 4 ओवर 9x स्केयर इक्वल होता है माइनस 2 ओवर 3x इंटू 3 ओवर 2x प्लस 3 ओवर 2x का स्केयर इक्वल होता है स्टूडेंट्स 9 ओवर 4x स्केयर के, तो ये आ जाएगा स्टूडेंट्स 2 ओवर 3x का क्यूब प्लस 3 ओवर 2x का क्यूब, तो ये स्टूडेंट्स इक्वल आ जाएगा 88 ओवर 27x क्यूब प्लस 27 ओवर 8x क्यूब। एग्जांपल 4 है, फोर्थ एग्जाम्पल में फाइंड करना है प्रोडक्ट 4 ओवर 5x माइनस 5 ओवर 4x इंटू 16 ओवर 25x स्क्वायर प्लस 25 ओवर 16x स्क्वायर प्लस 1, तो ये स्टूडेंट्स 4 ओवर 5x माइनस 5 ओवर 4x फर्स्ट में तो ऐसे ही राइट कर दिया, ये जो हमारे पास गिवन था 16 ओवर 25x स्क्वायर प्लस 25 ओवर 16x स्क्वायर प्लस 1, तो ये आ जाएगा स्टूडेंट्स 4 ओवर 5x माइनस 5 ओवर 4x इंटू 16x स्क्वायर प्लस 16x स्क्वायर ओवर 25 और 1 को स्टार्ट में ले गए हैं, दरमियान में ले गए हैं दोनों के, प्लस 1 प्लस 25 ओवर 16x स्क्वायर रीअरेंज किया है, 4 ओवर 5x माइनस 5 ओवर 4x इंटू 4 ओवर 5x का स्क्वायर 16x स्क्वायर ओवर 25 के इक्वल होता है प्लस 4 ओवर 5x इंटू 5 ओवर 4x प्लस 5 ओवर 4x का स्क्वायर इक्वल होता है 25 ओवर 16x स्क्वायर के, तो ये आ जाएगा स्टूडेंट्स 4 ओवर 5x का क्यूब माइनस 5 ओवर 4x का क्यूब इक्वल आ जाएगा 64 ओवर 125x क्यूब माइनस 125 ओवर 64x क्यूब। एग्जांपल 5 है, फाइंड द कंटिन्यूड प्रोडक्ट ऑफ x प्लस y x माइनस y x स्क्वायर प्लस xy प्लस y स्क्वायर इनटू x स्क्वायर माइनस xy प्लस y स्क्वायर, ये स्टूडेंट्स हमारे पास गिवन था, अब रीअरेंज करें x प्लस y के साथ x स्क्वायर माइनस एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर को राइट कर दें और x माइनस y के साथ x स्क्वायर प्लस एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर राइट कर दें, फर्स्ट टू जो स्टूडेंट्स वैल्यूज हैं वो कंप्लीट x क्यूब प्लस y क्यूब बन रहा है और सेकंड जो लास्ट टू वैल्यूज हैं वो कंप्लीट x क्यूब माइनस y क्यूब बन रहा है, तो स्टूडेंट्स ए का स्केयर एक्स क्यूब का स्केयर माइनस बी का स्केयर वाई क्यूब का स्केयर, क्योंकि वन टाइम ये प्लस में था और वन टाइम माइनस में था, तो ये स्टूडेंट्स इसका आंसर इक्वल आ जाएगा एक्स की पावर 6 माइनस वाई की पावर 6। स्टूडेंट्स टुडे योर एक्सरसाइज 4.2 इंट्रोडक्शन हैव बीन कंप्लीटेड, इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम इन इंट्रोडक्शन ऑफ एक्सरसाइज 4.2 देन यू विल कमेंट मी। अल्लाह हाफिज़।